तेरे पास 10 ट्रक माल, हमारे पास 20 ट्रक माल बा। देखा माल, देखा पहले माल। माल एकदम फ्रेश माल बा। हमें चला 10 ट्रक और टोका दिखावत है। चला अभी तो का देखा 10 ट्रक माल देखा है ना, 10 ट्रक माल देखा है इसमें। तो 10 ट्रक माल है। अरे एक बात और, हमारे पास माल निकाले की मशीन होगा तो तोहे लगे हो बन के इधर दिखाओ, मशीन दिखाओ कुल पूरा। उधर दिखाओ, इस सब मशीन है। हमारे पास ऐसे ऐसे मशीन है जो दिन भर में 50 50 किलो तक माल निकलत है। एक मशीन निकालत